नमस्कार, आप જોઈ રહ્યા છો ન્યૂઝ 18 ગુજરાતી, આપની સાથે હું પૃથા. નજર કરીએ સમાચાર સુપર ફાસ્ટ પર. ફટાકડા ફોડવા અંગે ગૃહ વિભાગનું જાહેરનામું જાહેર, માં ફટાકડા ફોડવા ઉપર પ્રતિબંધ. રાત્રે 8 થી 10 વચ્ચે જ ફટાકડા ફોડી શકાશે. નવા વર્ષે રાત્રે 11:55 થી 12:30 સુધી ફટાકડા ફોડી શકાશે. રાજ્યમાં ઓનલાઈન ફટાકડાના વેચાણ પર પ્રતિબંધ. વધારે પડતા પ્રદૂષણ ફેલાતા અટકાવવા માટે ફટાકડા ફોડવા ઉપર પ્રતિબંધ. લાયસન્સ ધારક વેપારીઓ જ ફટાકડાનું કરી શકશે વેચાણ. राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद भावनगर तलगाजरना हेलीपेड पर हेलिकॉप्टर मार्फते पहुंचे, जहां राज्यपाल कथाकार मोरारी बापू राष्ट्रपति ने हर्षभेर आवकार्या तथा राष्ट्रपति और पत्नी ने मोरारी बापू चित्रकूट आश्रम की लीधी मुलाकात. भूपेन्द्र पटेले मेहसाणा हिरपुरा की लीधी मुलाकात. सीएमए हिरपुरा अनेक विकास कामों कर लोकार्पण और खातमुहूर्त. प्रदेश अध्यक्ष सी आर पाटिल और पूर्व नायब मुख्यमंत्री नीतिन पटेल रहा उपस्थित. મહેસાણામાં મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલની સરકાર સરકારી અધિકારીઓને ટક્કર. કહ્યું કે સામાન્ય માણસોના કામ પર ખાસ ધ્યાન આપો, ગરીબ લોકોને વારંવાર ધક્કા ન ખવડાવશો. 31 ઓક્ટોબરે કેન્દ્રીય ગૃહમંત્રી અમિત શાહ આણંદની મુલાકાત લેશે. અમૂલ ડેરીના 75 વર્ષની ઉજવણીમાં તેઓ ભાગ લેશે. આ સાથે સહકારી ક્ષેત્રના આગેવાનો સાથે કેન્દ્રીય સહકાર મંત્રી અમિત શાહ કરશે બેઠક. દિવાળી પહેલા એસટીના ડ્રાઈવર અને કંડક્ટરને ભેટ. ડ્રાઈવરને 1800ને બદલે 1900 ગ્રેડ પે અપાશે, જ્યારે કંડક્ટરને 1650ને બદલે હવે 1800 ગ્રેડ પે ગણાશે. 1 નવેમ્બરથી આ સુધારો અમલી બનશે. આ સાથે જ કોઈપણ એરિયર્સ કે વધારો ગણવામાં નહીં આવે. પેટ્રોલ અને ડીઝલના ભાવમાં પ્રતિ લીટરે 35 થી 37 પૈસાનો વધારો થયો. પેટ્રોલના ભાવ 103ને પાર પહોંચ્યો, જ્યારે કેટલાક શહેરોમાં પેટ્રોલનો ભાવ 108 રૂપિયાને પાર. ધોરાજી માર્કેટિંગ યાર્ડની 14 બેઠકો માટે ચૂંટણીમાં ભાજપે બાજી મારી. ભાજપ પ્રેરિત તમામ બેઠકોનો જંગી વિજય થયો. પંચમહાલના કલોલમાં એપીએમસીની ચૂંટણીનું મતદાન. બે પેનલ વચ્ચે સીધી જંગ હોવાથી ચૂંટણી રસપ્રદ. મતદારોને જાગૃતિ બને તે માટે મતાધિકારનો ઉપયોગ કરવા કરાઈ હતી અપીલ. પાલિતાણા એસટી ડેપોમાં પ્રેમીએ મહિલા કંડક્ટરને માર માર્યો. મહિલા કંડક્ટર પ્રેમીના અપશબ્દો સાંભળતા માર ખાતી રહી. મહિલાને બચાવવા અધિકારીઓએ તસ્દી પણ ના લીધી. પાટણ યુનિવર્સિટીમાં કૌભાંડનો મામલો. કારોબારી સભ્યોને આવી શકે છે એસીબીનું તેડું. સુપ્રિમેન્ટરી સહિત અનેક કૌભાંડો મુદ્દે થઈ શકે છે પૂછપરછ. એસીબીના ઉચ્ચ અધિકારીઓની હાજરીમાં ભ્રષ્ટાચાર મુદ્દે થઈ શકે છે પૂછપરછ. લીમડીના બોડિયા ગામમાં તળાવમાં કેમિકલ વેસ્ટ નાખતા લોકોમાં ભારે રોષ. ખુલ્લેઆમ કેમિકલ વેસ્ટનો જાહેરમાં નિકાલ કરવા છતાં પ્રદૂષણ તંત્ર ઘોર નિંદ્રામાં. કેમિકલ વેસ્ટ પાણીમાં ભળી જતા ગ્રામલોકોમાં ભારે રોષ. ભોગાવો નદીમાંથી રેતી ભરવા આવતા અજાણ્યા વાહનો કેમિકલ વેસ્ટ તળાવમાં નાખતા હોવાનું સ્થાનિકોમાં ચર્ચા. કેમિકલ વેસ્ટના કારણે રોગચાળો ફેલાય તેવી દહેશત, તો ત્વરિત નિકાલ આવે તેવી સ્થાનિકોની માંગ. બોટાદ જિલ્લાના અનેક ગામોમાં સરપંચોની માંગ. સરપંચો દ્વારા ખેતીવાડી અધિકારીઓને લેખિત સર્વે નહીં કરી અને તમામને સહાય આપવા કરાઈ માંગ. દાહોદ ભાજપે 100 કરોડ રસીકરણની કરી ઉજવણી. શાળાના બાળકોને 100 નવી માનવ આકૃતિ બનાવી અને આરોગ્ય કર્મીઓનો માન્યો આભાર. ભાજપ યુવા મોરચાએ કરી ઉજવણી. કેન્દ્રીય સ્વાસ્થ્ય મંત્રી ડોક્ટર મનસુખ માંડવિયાએ આરઆઈસી ટ્રેકોને લીલી ઝંડી આપવામાં આવી. આજે જ નિર્માણ ભવનથી ઉત્તરાખંડ માટે રાહત પુરવઠો અને દવાઓને લઈ જતી આરઆઈસી ટ્રકોને લીલી ઝંડી બતાવી. સુરેન્દ્રનગરમાં આધુનિક સુવિધાઓથી સજ્જ 2 પોલીસ વાન ફાળવામાં આવી. ઇન્ટરસેપ્ટર વાન ટ્રાફિકના નિયમોનું ઉલ્લંઘન કરનાર વાહન ચાલકોને સ્થળ પર જ મેમો ફટકારશે. અમદાવાદના રિવરફ્રન્ટમાં વોટર એડ્રોમ પર વધુ એક પ્રોજેક્ટ તૈયાર થશે. હેલિકોપ્ટરથી માણી શકાશે સાબરમતી નદીનો નજારો. જાણે જોકે સીપ્લાન સેવા હજુ પણ બંધ હાલતમાં. જૂનાગઢના વંથલીના વસપડા અને આલિદ્રામાં દીપડાએ 2 બાળકો ઉપર કર્યો હુમલો. એક દિવસમાં 2 બાળકો ઉપર હુમલો કરવાની ઘટનાથી લોકોમાં ફફડાટ. વડોદરામાં આરોગ્ય વિભાગે મીઠાઈઓની દુકાનમાં દરોડા પાડ્યા. તહેવારો નજીક આવતા તપાસ શરૂ કરાઈ. નમૂના લીધા બાદ 15 દિવસ બાદ આવશે રિપોર્ટ. ત્યાં સુધી લોકો મીઠાઈઓ આરોગી રહ્યા હશે. દિવાળી નજીક છે અને મીઠાઈઓની માંગ ગ્રાહકોમાં વધી રહી છે. આ દરમિયાન ચાંદીના વરખને બદલે બનાવટી વરખથી મીઠાઈઓ વેચાણને લઈ અને નિષ્ણાંતોએ ચેતવ્યા. આ પ્રકારની મીઠાઈઓ ખાવાથી થઈ શકે છે આંતરડાનો રોગ.
छेल्ला एक सप्ताह में एएमसीए अलग अलग 80 दुकानों में दरोड़ा पाड़ी सैम्पल की चकासणी करी तथा ग्राहकों खरीदेली वरखवाड़ी मिठाईओनी भेलसळयुक्त लागे तो कोर्पोरेशन की पब्लिक हेल्थ लेबोरेटरी में 100 रूपया में करी शके छे चकासणी। दिवाळीनो त्यौहार नजीक छे त्यारे कोडिया मार्केट यार्ड में तेजी जोवा मळी। अमदावाद में बनेला कोडिया की देश विदेशों में मांग वधी, करोड़ों रूपयानु टर्न ओवर थयुं, 30 लाख कोडियानो एडवांस ऑर्डर मळ्यो। दिवाळीना त्यौहारों में 108 तमाम नागरिकों ने अपील करी, कोरोना संक्रमण न फैलाय ते माटे तकेदारी राखवी जरूरी, संक्रमण न फैलाय ते माटे नियमों पालन करवू पण जरूरी। जूनागढ़ जिला में पुलिस वड़ाए पेट्रोलिंग हाथ धर्यु। दिवाळीना त्यौहार ने लेने शहर की मुख्य बजारों में पेट्रोलिंग, कोई अनिच्छनीय बनाव न बने और ट्राफिक नियमन जलवाय रहे ते माटे पेट्रोलिंग शुरू। दिवाळी ने लेने जूनागढ़ शहर मुख्य बजारों ने जोड़तो रस्तो वन वे करायो। एसपीए जाते ज बुलेट लई अने चेकिंग कर्यु। दिवाळी की खरीदी में लोगों ने तकलीफ न पड़े तेनी खास तैयारी। अमदावादना चांदलोडियानी युवती आत्महत्यानो कर्यो प्रयास, जेडी दवा पी अने आत्महत्यानो प्रयास। त्रण व्यक्तिओए युवती ने सोशियल मीडिया में फोटो वायरल करवानी धमकी आपता युवतीए भर्यू पगलू। मोरबीना वेणासर गामे जमवा जेवी सामान्य बाबते हत्या, बे व्यक्तिओए रणजीत अने प्रकाश नामना व्यक्ति पर चढ़ावी कार। रणजीतनुं मौत, ज्यारे प्रकाश ने सारवार अर्थे होस्पिटल खसेडायो। द्वारकाना खंभाळियामां माताए सगीर वयनी पुत्री इने वेचवानुं कावतरुं घड्युं। पुत्रीए वात सांभळी जता ज 181 महिला हेल्पलाइन नंबरनो कर्यो संपर्क। माता विरोधी ही जुवेनाइल जस्टिस एक्टनी कलम मुजब कार्यवाही कराई। बनासकांठाना डीसामां गेंगरेपनी फरियाद नोंधाई, सगीरा साथे बे लोकोए गेंगरेप करता बंने सामे डीसा पोलीस स्टेशनमां फरियाद दाखल। केनेडामां रहेता वडोदराना 23 वर्षीय विद्यार्थीनुं पाणीमां डूबवाथी मौत। युवक पोस्ट ग्रेज्युएशन अभ्यास माटे गयो हतो। सांसद रंजनबेन भट्टे परिवार ने आपी सांत्वना, आजे मृतदेह वडोदरा लवाशे। सुरेन्द्रनगर लीमडी पुलिस जप्तामांथी दुष्कर्म नो आरोपी नासी छूटता दौड़धाम मची। दुष्कर्मना आरोपी ने तपास अर्थे लीमडी लई जवामां आव्यो हतो, ज्यांथी ते थयो फरार। नासी छूटेला आरोपी ने झड़पी पाड़वा नाकाबंदी कराई अने ते उपरांत तपास शुरू कराई। सूरतना सरथाड़ा में महिलाए मोलमांथी काजू बदामनी करी चोरी, समग्र घटना सीसीटीवी में थई गई। चोरी की घटना ने मामले पुलिसे 4 महिलाओं की धरपकड़ करी कार्यवाही हाथ धरी। बनासकांठाना अमीरगढ़ हाईवे पर हिट एंड रन की घटना, अजाण्या वाहन चालके पशुओं टोळा ने मारी टक्कर। अकस्मात में 6 पशुओं मौत, जारे 5 इजाग्रस्त। 6 पशुओं मौत थता पशुपालकों ने मोटू नुकसान। सुरेन्द्रनगर लखतर तालुका पास नर्मदा केनाल में अजाण्य पुरुष और महिला की लाश मिली। केनाल में लाश होवानी जाण थता लोकोना टोळे टोळा उमटिया। बन्ने व्यक्ति की मौत अंगेनुं कारण अकबंद। कच्छमांथी बीएसएफ जवानोनी जासूसी मामलो, एटीएसी साथे बीएसएफे शुरू करी तपास। आरोपीना बैंक एकाउंटनी तपासनी विगतो आवी सामे, आरोपीए अन्य जवानना एकाउंटमां रूपिया नाख्या होवानुं पण खुल्युं। अरवलीना मेघरजमां वागापुर गामे दुकान पासेथी सरकारी अनाज भरेलो टेम्पो झड़पायो। घऊंनी 64 बोरीओ पोलीसे जप्त करी, अनाज सहित रूपिया 2 लाखनो मुद्दामाल करायो कब्जे, संचालक विरुद्ध फरियाद दाखल। सूरत में तापी गंगा ट्रेन में घुसी मुसाफरों बानमालय और मोबाइल सहित रोकड़ रकम की चोरी करनार पकड़ायो। 4 लूंटारों में एक की धरपकड़, अन्य 3 फरार। द्वारका कल्याणपुर महादेविया गामे वाड़ी विस्तार में देशी बनावटी बंदूक साथ एक व्यक्ति झड़पायो। लायसेंस वगर की बंदूक राखी करनार एसओजीए शुरू की धरपकड़, आर्म्स एक्ट हेठ गुनो दाखल। अमदावाद में 13 वर्षीय सगीरा साथ 28 वर्षीय पड़ोसी युवके अडपला कर्या। सवारे सगीरा शौचालय जता जई रही थी ते समय कर्या अडपला, रखियाल पुलिसे शुरू करी कार्यवाही। राजकोटना लखाजी राज रोड पर गोडाउन में आग लगी, पतिरा ब्रदर्स गोडाउन में आग नो बनाव। गोडाउन में अनाज कठोर राखवामां आव्युं हतुं, गोडाउन में फायर साधन होवाथी तात्कालिक आग पर मेड़वायो काबू। नजीक गटर में उभराई रहू हतु गंदु केमिकल वालू पानी, गंदा पानी ने कारण 1 किलोमीटर सुधी गंदु पानी प्रसरी गयु। आसपास कंपनीओ ने छोड़े छे गंदु पानी। शहर में कंपनीओ ने गंभीर बेदरकारी, रस्ता पर केमिकल युक्त पानी ने लेने चारे तरफ गंदगी साम्राज्य। रिंग रोड नजीक केमिकल युक्त पानी भराता वाहन चालकों ने भारे हालाकी। द्वारका में कोरोना काल में शहीद थे पुलिसकर्मी ने सम्मानित कराया। रावल में एक मार्ग नाम शहीद नाम पर रखवामां आव्युं, ज्यारे पुलिसकर्मी मोहन सोलंकी नाम पर मार्ग नामकरण करायुं।
शहीद नाम मार्ग नाम राखी और मोहन सोलंकी ने साची सलामी आप कार्यक्रम में डीवायएसपी मामलतदार सहित अधिकारी रहा उपस्थित। अमदावाद में सीटी साइकलिंग मैरेथॉन स्पर्धा आयोजन शहर पुलिस इंस्पेक्टर एम के राणाए साइकलिंग में वर्ल्ड रेकॉर्ड बनाव्यो 185 किलोमीटर साइकलिंग वर्ल्ड रेकॉर्ड। राजकोट मेयर प्रदीप दवे बतावी अने मानवता मेयर की आगनी गाड़ी में रहेली सगीरा ने लोखंड गटर वागता घायल थे। तात्कालिक मेयरे पोतानी कार में सगीरा ने बेसाड़ी हॉस्पिटल लई जवामां आवी। पोरबंदर में धर्म सभा आयोजन करायू जेमा भागवताचार्य रमेशभाई ओझा सहित संतो महंतो रहा उपस्थित। मोटी संख्या में आ धर्म सभा में रहा लोग उपस्थित। पाटण में संगीत कलाकारों संगीत कार्यक्रम में गुजराती फिल्म संगीत जगतना मिलियनर स्टार महेश नरेश कनोडिया ने श्रद्धांजलि अर्पण करी। कार्यक्रम में हितू कनोडिया भावुक थया। मोरबी में पुलिस बेड़ा में आनंदो माहौल छवायो। सरकारे पुलिस कमिटी की रचना करता आज उजवणी माहौल कर्यो अने तेमां फटाकड़ा फोड़ी उजवणी करवामां आवी। जेतपुर में पुलिस स्टाफ में आनंदो माहौल छवायो। कॉन्स्टेबल वर्ग 3 हेठळना कर्मचारीओना पगार ग्रेड पे अने अन्य लाभनी मांग माटे सरकारे समितिनी करी रचना। समितिनी रचना बदल पुलिस कॉन्स्टेबल अने परिवारोमां खुशी। गुजरात ने स्किल इंडिया स्पर्धा यजमान बनावा अवसर मळ्यो। स्पर्धा ने लई अने ब्रिजेश मेजा निवेदन पश्चिम विभाग की 5 राज्यों की प्रतियोगिता में योजाशे। मेजाए कहू कि राष्ट्रीय कक्षाए और आंतरराष्ट्रीय कक्षाए स्पर्धा योजाशे। भारत पास विश्व में कौशल्य राजधानी बनवानी आवड़त। शक्तिकांत दास ने आरबीआई गवर्नर तरीके फरी निमणूक करवामां आवी। वधु 3 वर्ष माटे शक्तिकांत दास आरबीआई गवर्नर रहेशे। राजधानी दिल्ली बाद एनसीआर में पण डेंग्यू दर्दियों में केस में थयो वधारो। तो दिल्ली पास गाजियाबाद में डेंग्यू लक्षणवाला 250 दर्दियों प्रतिदिन लई रहा है हॉस्पिटल में सारवार। यूपी नोएडा की एक हाउसिंग सोसायटी में मारपीट थी। सुरक्षाकर्मीए केटलाक युवाओं ने खराब रीते मार मार्यो अने तेनो वीडियो थयो वायरल। आरोप है कि कार पर स्टीकर न होवाने कारणे सुरक्षाकर्मी साथे माथाकूट थई। तमाम गार्ड ते बन्ने युवक पर तूटी पड़ा। पुलिसे वीडियो जोई अने बन्ने विरुद्ध पगला भर्या। यूपीना केटलाक जिल्लाओनी नदीओना जलस्तर में वधारो। तेम छता के अनेक गामों में जलसंकट यथावत। राज्य में वहती गंगा रामगंगा और बूढ़ी गंगा सहित केटली नदीओना जलस्तर में थयो वधारो। केटला विस्तारों पूरना पाणी में घेराई गया। फरुखाबाद लगभग 200 जेटला गामों में हाहाकार मच्यो। केटलाक गामों लोग डरना मारे ऊंचा स्थले पहुंचा तो केटलाक खेतरो में भराया पाणी। हरदोई में नदियों कहर वरस्यो। केटला विस्तारों संपर्क पूरी रीते तूटी गयो। राहत बचाव की कामगीरी पूरजोश में शुरू। यूपी चित्रकूट में छात्रों पोताना ज प्रोफेसर ने करी दंडा थी पिटाई। प्रोफेसरे तेमाथी एक छात्र ने फटकार लगवाता छात्रों पोताना प्रोफेसर ने ढोर मार मार्यो। आ हुमला में प्रोफेसरे घनी इजाओ पहुंची और जख्मी थया। त्यारबाद में तेओए आरोपी छात्रों विरुद्ध पुलिस स्टेशन में फरियाद करी दाखल। पश्चिम बंगाल में कोरोना केस वधता 24 परगणा सोनपुर में 3 दिवस लॉकडाउन। फक्त जरूरी सेवाओं साथ जोड़ायेली दुकाने ज खुली तो लोग कोरोना नियम धजागड़ा उड़वता पर नजरे पड़ा। दिल्ली हरियाणा टिकरी बोर्डर थी हटावामां आवी रही है बेरिकेड्स। 11 महीना बाद खुली शके छे रस्तो। एनएसए अजीत डोभाले दुनिया एक नवा खतरा की दस्तक ने आपी चेतवनी। कहूं कि खतरनाक वायरस ने जाणीजो ने हथियार बनावाई थी एक चिंता विषय। भारत बनावी पड़े नवी रणनीति। बायो डिफेन्स बायो सेफ्टी और बायो सिक्योरिटी निर्माण की जरूरियात। योगी कैबिनेट की बैठक में 9 प्रस्तावों पर लगावामां आवी मोहर। मेडिकल कॉलेज में भणनार डॉक्टर्स की रिटायरमेंट सीमा वधारवानो करायो हतो प्रस्ताव अने जे थयो छे पास। 65 ने बदले हवे 70 वर्ष की उम्रे थशे रिटायरमेंट। जौनपुर में एक वृद्ध महिला की पिटाई नो वीडियो वायरल थयो। जो कि न्यूज 18 वीडियो की पुष्टि नहीं करतु। एक महिला और पुरुष की वृद्धे पिटाई करवानो आरोप। जमीन विवाद में मारपीट नो खुलासो। उत्तर प्रदेश कानपुर में माटी धसी पड़ता 7 लोग दटा। स्थानिक लोग द्वारा और पुलिस की मदद की तमाम ने बाहर कटाया। तमाम लोगों ने हॉस्पिटल सारवार अर्थे खसेड़ा। केरल में कोरोना ना केस ओछा थता फरी शुरू कराया सिनेमा हॉल। कोरोना गाइडलाइन्स मुजब शुरू करवामां आव्या थिएटर्स। मात्र गण्या गांठ्या लोग फिल्म जोवा आव्या।
पंजाबना लुधियाना दीपनगर विस्तार में अचानक रस्तो तूट्यो। रस्तो तूटवानी घटना सीसीटीवी में कैद। स्कूटी पर जता बे विद्यार्थी ने सामान्य इजा पहुंचता सारवार अर्थे होस्पिटल खसेड़ा। जम्मू काश्मीर खातरी थी डोडा तरफ जती मिनी बस पलटी जता अकस्मात में 10 लोगों का थार मृत्यु। बस में सवार इजाग्रस्तों ने डोडा ने सरकारी मेडिकल कॉलेज खसेड़ा। अकस्मात में मृत्यु पामेला लोगों माटे प्रधानमंत्री दुख व्यक्त कर। इजाग्रस्तों ने 50,000 की सहाय की जाहरात। मृतकों परिवार ने 2,00,000 रूपया की सहाय की जाहरात। ममता बेनर्जी और राहुल गांधी गोवा की मुलाकात ली। प्रवास पहला गोवा में विविध स्थलों पर रहस्यमय रीते जय श्री राम होर्डिंग्स लगवाया। गोवा बीजेपी पोस्टर मुक्यानो कर्यो हतो इनकार। वेलकम बेक, आगळ नजर करीए समाचार सुपरफास्ट पर। देश में छेल्ला 24 कलाक में 14,348 नवा केस नोंधाया, तो 805 लोगों थार मृत्यु। देश में 1,68,000 एक्टिव केस। केरल में कोरोना वायरस 7,738 नवा केस नोंधाया, 708 लोगों कोरोना से थार मृत्यु। केरल में हाल 78,000 एक्टिव केस। कर्नाटक में कोरोना नवा 478 नवा केस आया सामने, 17 दर्दियों थार मृत्यु। कर्नाटक में 8,000 एक्टिव केस। तमिलनाडु में कोरोना 1,061 नवा केस नोंधाया, 12 दर्दियों थार मृत्यु। जारे 12,000 एक्टिव केस। राजधानी दिल्ली में कोरोना 42 नवा केस आया सामने, छेल्ला 24 कलाक में एक पण दर्दी मृत्यु नहीं। दिल्ली में हाल 345 एक्टिव केस। विश्व में कोरोना वायरस ना कुल 24,62,00,000 केस। अत्यार सुधी में 49,96,000 लोगों थई चुक्या छे मृत्यु। 22,27,00,000 रिकवर। अमेरिका में कोरोना वायरस का कुल 4,66,00,000 केस नोधाया, अत्यार सुधी में 7,63,000 लोगों थार मृत्यु। 3,65,00,000 लोगों कोरोना ने आपी मात। ब्राजील में कोरोना वायरस का कुल 2,70,00,000 केस, 6,00,000 लोगों थार मृत्यु। 2,09,00,000 लोगों थार रिकवर। रशिया में कोरोना वायरस का कुल 83,92,000 केस, कोरोना ने कारण 2,35,000 लोगों थार मृत्यु। 72,72,000 लोगों कोरोना ने आपी मात। फ्रांस में कोरोना ना कुल 71,46,000 केस, अत्यार सुधी में 1,17,000 लोगों गुमाव्यो जीव। 69,30,000 लोगों कोरोना ने आपी मात। फेसबुक सीईओ मार्क जुकरबर्गे कंपनी ना मेटो तरीके रीब्रांड करी, वर्चुअल थी रियालिटी विजन ने समावी लेवाना प्रयास तरीके मेटा तरीके नाम थी करू रीब्रांड। यमन में चाली रहेली जंग में साउदी अरब ना समर्थन वाली सेना 150 थी वधु हथी विद्रोही ने मारी नाखवानो दावो कर्यो। छेला 7 वर्ष थी चाली रही छे हुथी विद्रोही अने साउदी अरब नी सेना वच्चे जंग। मारवी प्रांत में सरकार समर्थन वाला लड़ाकू विद्रोही पर फायरिंग करता नजरे पड़ा और फक्त ने फक्त फायरिंग तथा तोपों अवाज संभाया। साउदी अरब समर्थन वाली सेना और लड़ाकू विद्रोही ठेकाणा ने निशाने बनावी और जबरदस्त हमला कर्यो, जेमा टैंक और मोटा मशीन गनों उपयोग कराया। बेलारूस से आता रेकॉर्ड तोड़ शरणार्थी कारण यूरोप में देश लुथियानियो में पोतानी बोर्डर पर बेरियर बनावाना शुरू कर्या। बेलारूस राष्ट्रपति चूंटणी में धांधली आरोप ने कारण यूरोपियन यूनियन ने तेनी उपर लगावामां आवे प्रतिबंध, तो लुथियानिया पर बेलारूस विपक्ष साथ उभो रह्यो। आरोप है कि बीजा देशों थी आवता शरणार्थी लुथियानिया में छेड़ा ने बेलारूस साथ लई रहा है बदलो। केटलाक एंजीनियरो अने मजूरो कंटाळी अने तरत झाड़ बिछावाता नजरे पड़ा। आ बेरियर बनावाना लुथियानिया ने लगभग 17,40,00,000 एटले के भारतीय चलन मुजब 1,300 करोड़ रूपया खर्च करवो पड़शे। आ बेलारूस थी 4,000 शरणार्थी लुथियाना में जबरदस्ती घुसी चुक्या छे। गाजीपट्टी में चरमपंथी संगठन हमास में लड़ाकू हथियारों साथ परेड काढ़ी शक्ति प्रदर्शन कर्यू। आ साथ इजरायल ने आपी चेतावनी। इजरायल ने जेलों में बंद केटलाय फिलिस्तीनी कैदीओं विरुद्ध में कारणसर भूख हड़ताल पर, जेने लईने लड़ाकूए गाजी सड़कों पर उतरिया अने विरोध कर्यो। आ विरोध में केटलाय लोगोए AK-47 जेवा खतरनाक हथियारों थी लेस जोवा मळ्या, तो केटलाक अन्य हाथों में रॉकेट लॉन्चर पण जोवा मळ्या। आफ्रिकी देश सुदान में 3 दिवस अगाउ थयेला तख्तापलट ने लई अने लोको सहन न करी शकता हजू पण हंगामो यथावत। राजधानी खर्तूम में रात्रे पण लोको सड़कों पर विरोध करता जोवा मळ्या।
फरी एक वार सड़क पर टायर फूंकाता लोकोए बंद पड़ेला रस्ता ने खोलवा ना दीधा। मशालो सड़गावी जोरदार नारेबाजी करी प्रदर्शनकारीओए पोतानो रोष व्यक्त कर्यो। दक्षिण अमेरिकाना देश इक्वाडोरमा ओइलथी वधती किंमतोना विरुद्ध प्रदर्शन करवामां आव्युं। ओइल पर सबसिडी खत्म कर्या बाद भाव आकाशे आंबवा लाग्यो। लोकोए राष्ट्रपति गियोमोरनी आर्थिक नीतिओथी नाराज। राजधानी क्विटोमां केटलाय लोको प्रांतमां हिंसक प्रदर्शन। लोको सड़क पर उतरी आव्या, टायरो सळगावी सड़क बंद करवामां आवी। आ दरमियान पुलिस अने प्रदर्शनकारीओ वच्चे हिंसक अथડામણ। लोकोनी वधती जती नाराजगीने जोता राष्ट्रपति योग्य उकेल लावा आश्वासन आप्युं। ठेर ठेर स्थळो पर प्रदर्शन थता सामान्य जनता ने परेशानी उठावानो आप्यो पारो। समाचार सुपरफास्ट में हाल अत्यारे आटलुं ज। वधु समाचार माटे जोता रहो न्यूज 18 गुजराती। नमस्कार।